पदार्थ के निकट छोटे सिदम तो हो जाता है गुरुदेव निकट नहीं है हम कथा करके कई दफा हाजरी भर मिन्न तो करके गुरु की हजूरी चले जाना बड़ी कठिन इस वास्ते दो शब्द ने हजरी भरने और तो गल है तो और बना हाजरी शरीर ने भरने में तो हजूरी अगर मन नहीं है अगर मन हजूरी विच नहीं गया तो कल भी अगर पातशाह की रचना तो निकल गया कि हाजर वैराजर वैराजर हाजर तन करके मौजूद से मन नेड़े नहीं आ सके अच्छे तो अब किसी मन बहुत नेड़े लेने ने। समझाना है दरअसल धर्म की सारी शिक्षा शिक्षा मन तो में गुरु के नेे आज इस वास्ते भी लिया है तो अब सा गुर मर्यादा संकट देता है भगत नामदेव जी महाराज का एक वाक है कि साहेब संकट सेवक बजे किरण काल में जीवे दो फुल लगे साहब मालिक गुरु अगर संकट है, तो है वो करनी जब जद भी गुरु संकट विच आया है बठेरिया तो ने बदावे लिखे हैं बठेरिया तो ने साथ खड़े है और गुरु गुरुदेव बादरथ जी महाराज ने तो साफ कहना प्रयास है संग सखा सब साझा हो होए ननि हो सा कौन ना इनको ओ विपत में से से आराधना तारो चढ़ गए तुमको सुख दे साथी के सारे बन देने दुख का साथी कौन बने सब सुख दे यार बण देने सुख दे मित्र बण देने महाराज से मैंने सुख में बहु संग भय दुख में संग ना तो बंदा कह के देंदा फलाना मेरा साथी फलाना मेरा साथी फलाना मेरा साथी पर शायद साथ कहने कोई तेरा साथी नहीं सब साथ सुख दे साथी और जब तेरे को दुख होगा तो चिराग लेके भी साथी लगेगा नहीं लगना तो महाराज कहते हैं

उस कांदे को कला तो बरताने में कलाबाज मदारी बुरों नहीं बरताने हैं बल्कि नाचे को तेज करती है तो कहा जा प्रबलों गन के आवत लगा बुरो कलाबाज नहीं है मदारी नहीं है गुरु तमाशा करने वाला नहीं है गुरु छात्र नागिन जोड़ने वाला है और सच जितना गहर गंभीर होगा सच दे मार्ग से बेड़ा जितना ज्यादा चलेगा औकड़ा ही औकना है इस बात सच दे मार्ग से चलना बड़ा औख है या या बह या मिट गए रात सुनसान अगर आते हैं इकबाल नस्ते कुछ मेनु सुनसान दिखाई देन कारण बिका रस्ता पहाड़ी रस्ता है उचाइया ने आम हंगवार जो है ये रस्ता नहीं है तो दुख दे समय से कुछ सिखा ने भी बिधावा गुरु गोबिंद जी महाराज नाज हम गुरु नहीं पढ़े सिख नहीं क्योंकि आप संकट देखो सिख बनी पाइए असि भी, पही है? भी पही है। तो बिदावा लिख दिता नामदेव का फैसला गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज की बाणी है साहिब संकट वे सेवक भजे अगर गुरु संकट में है साहिब संकट में है तो सेवक आते हूं मैं चढ़िया गुरु तो अंजाम की आता है यह गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज में बैठे परम भगत श्री नामदेव जी महाराज का फैसला चिरम काल में जीवे दो कुल लगे ज्यादा चिर जी नहीं सकेगा आयो घट गए अगर उन्हें वह द्रोह किया अगर उसने धोखा तो दिता है अगर उसने दिता दे समय साहेब का साथ कटे और इस वास्ते कटे कौम धर्म उपन आकर गुरु है तो पंथ सुख संकटित है तो क्षमा करने बटेरिया तो ने बिदावे लिखे हैं तो इन बिदावे लिखने वाले नामदेव जी महाराज का कहना है किरण काल में जीवे ज्यादा दिन नहीं जी सकते तो दो सुल लगे दो फुला इन दिया लगाए मान हो गया लानता पेंद ही रह फिटकार पाते ही रहने तो दो गल मैं बार बार नाम देव महाराज ने पढ़ता रहा तो जेड़ा धोखा तो देगा वक्त सिर मालिक और खास के संकट देख एक तो ज्यादा नहीं जुड़ेगा जिन्हें दिन उसने जीना तो उसने अपनी आयु घटा ली दूसरा दोनों कुल्ला उसलिया लगाए मान हो शर्मसान हो गया उसके पे लानता पैदा रह गया फिटकार जड़िया ने पैदा रह गया गल तो गल स्पष्ट है कि वास्तविक साथी कौन जो दुख का बने कसरती दुख है और कोई नहीं है इन्नी मैर कर रहे हैं कहने में कबीर कसौटी राम की झूठा तुके न कोई तो राम दी कचौटी की है गुरु की कचौटी की है जे कोई किरसा तो राम ने बल्ला के सा मतलब दुनियादार राम दी कचौटी है दुख उन दुख दे साथ देंदा है के नहीं दुख कर के हुण दुख दे च सुकरांण करदा है के नहीं ते दुख दे सी हुण इक ट्रेंडा है के नहीं बस एक कचौटी कबीर कसौटी राम की पूछा तो के न को राम कसौटी सोच है जो मर जी मैं जब इस ढंग गुरु घर का इतिहास पढ़ना के मैंने अजीबो गरीब गल दिखाई दें कि देश के पुराने वसनीक जड़े सन उन्होंने तो आस पास मौकों से गुरुआ का साथ नहीं दिता आस पास मौके द्रोह की तरह छल की तरह और मैं ये भी हैरान हो जाना कई दफा देख के तो का पहला सिख है रायबुलार मुस्लिम है सिखी राय बुलार तो आरंभ हुई इतनी नगर पर ने सच नारा लाया कोई अजय कह रहा है सुनाई तो है

गुरपुरब वाले दिन जब जलूस निकल जाए तो नाल शामिल ही होंगे अजय भी पति खानदान नाल शामिल हो गए फिर अगले चलिए पंजी पाठ का गुरु अर्जुन देव जी महाराज इस पावन हरि मंदिर के नींव रखे ने फकीर मुस्लिम है हैरानगी भी है मुसलमान है गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज प्रगट होंगे ने कि इस देश में बड़े संत साधु दोगी जंगम लेकिन पता चल रहा है सब तो पहले तो इतने सारा नहीं मुस्लिम है तो आज वली अल्लाह पूर्व की तरफ प्रगट होया लिहाजा मैं नमाज भी पूर्व की तरफ बनाऊंगा दिन लहंगे की तरफ नहीं मुस्लिम है और थोड़ा जहां होर अगे जाइए गुरु गोविंद सिंह जी महाराज जी फौज के चार सौ खलीफे तो अपने चार बच्चे शहीद कराए किसने पीर बुद्धू शाह ने मुस्लिम है साहिब गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के मासूम लाडले पकड़वाए कितने संधु ने गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज की कदम कदम से मुखालफत की किसने

और जब ये बच्चे शाह गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज दे सोबा सरानदे कचहरी में जब पेश हुए ने तो मेरे पढ़ने के जो इतिहास आया पुरान के महसूल सारे बंदे बैठे ने जिन्होंने फैसला करना कि शाह गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के मासूम लाडलिया के संबंधित

अगंचल के ये मार्ग ऐसे थे कि गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कबूल कर लिये। आखिर अति दुष्टान लाई, जालमा लाई, जाबरा लाई, सपहा, अंतान लाई, बदतान लाई, मजलोमा लाई, निकरा, रक्षता, हाँ। पर जालमा लाई, दुष्टान लाई, अति सात पना। हाँ।

और कोई इस जहर से बच नहीं सकेगा साहब गुरु तेग बहादुर जी महाराज ने शहीद किया औरंगजेब ने अले दुआले टकराव रहा तो मैंने थोड़ा अर्सा और होया औरंगाबाद जाने का मौका मिले उतों के प्रबंधक मैं कह लगे गए नहीं औरंगजेब की कब्र वेखनी है मैं तो जरूर वेखनी औरंगाबाद तो कोई वार्डन 10 किलोमीटर दूरी पे हुदाबाद देख तो औरंगजेब की कब्र बनी मिली है तो मैं उस कब्र में देखा कच्ची कबर है आले दुआले संगमरमर की जाली हूं नजाम हैदराबाद में बनाई है और परों एक मकबरा है थोड़ी जी दूरी देते बाजा मई दिन चिश्ती के तो पोतरे का

मैं उसने पैसे दिखे तो स्वभाव मेरे मन तो ख्याल उत्पन्न हो ए, और अंग्रेज तेरी कब्र के रात में दीवा जलाना हो तो पैसे मंगते ने तेरी कब्र के बैठ कर मजा और कहा रात में किधरे दीवा जल रहा है पर जिस सच की मूर्ति गुरु तेग बहादुर साहब ने शहीद किया उठे माया दे दरिया पे लगते ने उठे माया कदमा में पे रुल

खड़े मत कहे तो बोलू और गुरु गोविंद सिंह महाराज ने खड़े मत कहे तो बोलू और फावड़ा ये हसे कहता दुनिया देश जा ताजी का कोई दुष्ट मानदरी नहीं पैदा होया जो इस मान दे सिर से वो जहर खटे रे जड़ी गुलमानों डंग मार दिए ताले मानों दुष्टों को डंग मारो लाजिमी डंग मारले ये लाजिमी जो है कटे पीछे उ का

और ने पे बैठा तो नारा लगे नहीं है। पर ने फैसला कर लिया भी सपदे बच्चे ने सिर कुचलना है काजू ने भी तकलीफ कर दी जो सिर कुचलना है इन्होंने दीवारा के चिण के सिर कुचलना इन्होंने

जो है जामा मस्जिद का इमाम शाही इमाम और तो आदा नारा मार जुलम है। तो बहुत वाला तशद हो दीवान सुचा मन की उम्मत लड्डू वंट भी रही मिठाइया वंट भी रही बधाइया तो दें भी रही हैरानगी है तो, तो थोड़ी गल नहीं फिर मैंने कुछ बोल गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज देखो मिलोंगे

तो कुछ और शब्द ही नहीं मेरे पास बड़े नाल के दोस्ती सीड़े ऊड़े पाए रण भी हुई ना किराणा भी पई पूर्ति बंदो ने केंद्र है और ओ लवर चीज पहले पास का देने में मुझे आधार ना मिलदा तो शायद मैं ना कहंदा हूं सुना तो अच्छा भी ना सोचना ही बड़ा कामद्रो दिया बंदा है नहीं

और इतनी गल भी स्पष्ट है कि नाम दो हिंदू घराने इतनी गल भी स्पष्ट है कि नाम दो बचपन की छोटी उम्र कृष्ण का पुजारी रहे बाप में ब्रह्म का पुजारी होया व्यापक प्रभु परमात्मा का पुजारी होया लेकिन कहना है हिंदू अन्ना अंधा सच में वेखण की समर्था ही नहीं है सच की

ऐसा नहीं आया लेकिन शोर मचाया रेडियो ने टीवी ने टीवी ने ना रखे इन्होंने हिंदू बिच दूरदर्शन मैन तो दूरदर्शन नहीं दिखाई देता दे सरकार दर्शन है दूरदर्शन नहीं तो रेडियो ना रखे ना ने ना रख आकाशवाणी कम कर झूठ बाणी है कोई आकाशवाणी नहीं ना कहना चाहिए झूठ बाणी है और सरकार दर्शन है कोई दूरदर्शन नहीं

మే పేగా సగవ పూ మేగా సచ ను बारे सोचने कोशिश नहीं रहा और दे दे कर, नारा बुलंद नहीं जो जो कुछ माता अखबार झूठ बोलिया कहना ही पाया रोम रोम में झूठ इतना समाज है कि हम सच बयान करना इन्होंने बहुत औख और इस झूठ का ही पशहारा समुचे देश में आता रहा को गलत तस्वीर जो बड़े सोने ढंग सौ साल गुरु नानक गुरु गोबिंद जी महाराज ने तमीर की झूठ बोल के झूठ लिख लिख है सोहना तस्वर सिंह की सोहनी यह मूर्ख यह परलो एसारी रुचिया का मारक ये दूर रखता जो है गणी जी तस्वीर डाकू टो की डू है जाबर है ढंग गलत रूप कि जवाब नहीं गलत तस्वीर सुनहरे इतिहास इन्होंने दो साल धूंधार झूठे प्रकार ने दागे मैं अज थे चरण बेनती करा कि दो साल विच इन्होंने झूठ बोल के जोड़ा सा इतिहास की है ये यह सिं साहबान की बुलाई वक्त वो वक्रता से समर्थन दे के उन्होंने धोना तो है जेडेग ने दो तो साल दे। लाए ने चूत बोल बोल के तो खैर मैं संखेप है अर्ज करा साहिबा आज जेड़ा पावन पवित्र वाहक आया तो के मन नेड़े आवे उस गल इनी है कि मन जिसके ने उसका प्रभाव कबूल करता है मन परमात्मा के नेे है